एवरीबॉडी व्हाट्स अप गाइस, मैं हूँ आकाश और आप देख रहे हैं हेक्सागन गेमिंग। सो गाइस, आज हम लोग खेल रहे हैं कॉन्वे क्रंच। हाँ गाइस, ये मोड हम खेलने वाले हैं। आज हम इस मोड को खेलने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी बंदे चैनल पर है, चैनल को एक सब्सक्राइब मार दे और वीडियो को एक लाइक कर दे। बाकी यार जो बंदे हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको तो पता ही होगा कि हम रोज वीडियो लाते ही रहते हैं। सो जो भी होगा इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, हमारा मैच हो चुका है स्टार्ट और ये रहा कॉन्वे क्रंच फाइट फॉर कंट्रोल ऑफ द व्हीकल। सो गाइस, हम लेंगे M249 ये वाला और साउंड को ब्लॉक कर देते हैं क्योंकि यार बहुत नॉइज आ रहा है। अबे क्या हो रहा है भाई? माइक ब्लॉक नहीं हो रहा। हैक लगा लिया क्या मैंने? क्या भाई, क्या हो रहा है? अब बंद हो जा भाई। जो भी होगा छोड़, हमको तो मैच
भाई 2 गुटियों से एक साथ एक तो मैच भूया हो गया और 51 लेवल भी हो गया। सो जो भी हो गया आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अलविदा गाइस।